बदलते मौसम की मार या धूल मिट्टी से गले में खार। क्या सूखी और बलगमी खांसी ने आपका जीना मुश्किल कर दिया है? नमस्ते साथियों, खांसी छोटी हो या बड़ी, इसे नजरअंदाज न करें। मैं लाया हूं आपके लिए योका कॉफ केयर सिरप, जो आयुर्वेद की शक्ति से आपकी खांसी का जड़ से इलाज करता है। इसमें है शहद और तुलसी का बेजोड़ संगम। इसके फायदे हैरान कर देने वाले हैं। सूखी और बलगमी खांसी से तुरंत राहत, गले की खराश और जलन को शांत, बंद नाक और जकड़न को खोलकर सांस लेना आसान बनाए। इसे इस्तेमाल करना बहुत सरल है। बड़ों के लिए 1 से 2 चम्मच 10 मिलीलीटर दिन में 2 से 3 बार।